ये जनाब इसकी ना मोटर बिल्कुल जाम हुई। इसकी मोटर बिल्कुल जाम हुई है, मैंने चलाई थी लेकिन ये चली नहीं और ये बहुत हीटअप हुई है इस वक्त। अगर एक दो बार और इसको चलाते तो ये जल जानी थी। और अब मैं इसको खोलने लगा। ये नाज़रीन इसके कार्बन है जो मैंने निकाल लिए हैं। ये देखिए, ये इसके कार्बन है। पास कर दे। साफ नजर आ रहा है। देखो ये जनाब साफ नजर आ रहा है। देखो जनाब बैरिंग तबाह होया पिया जी। बैरिंग जी अल्लाह खैर की कि साड़ी मशीन बच गई जी। होर एक दो बारी चलाते ना तो सड़ जानी सी। देखो बंद कर दे जी। तो पहले दोस्तों ये देखें, ये मैं इसका बैरिंग ले आया हूँ। ये इसका बैरिंग है 629 नंबर। ठीक है, ये देखिए इसका बैरिंग। अब मैं आपको बैरिंग डाल के दिखाऊंगा। ये इसके सारे पार्ट्स बिखरे पड़े हैं और स्टेप बाय स्टेप इसके पार्ट्स जोड़ेंगे। ये देखें यहाँ पे इसके बैरिंग डालेंगे।
लोगो जूम तो लग गया